Okay, so now this part is your meiosis. Again, to repeat, remember, germ cells divide themselves by a process called as meiosis. So this meiosis is how your germ cells, any cells that take part in reproduction, again, ovaries, egg cells and sperm cells, they will divide by a process called as meiosis. Okay? So meiosis. Now meiosis is a pretty, let us say it is a long phenomenon. This phenomena is same as that of mitosis, but it takes a lot of time. It happens in two stages, meiosis 1 and meiosis 2. Now again, in meiosis 1, there is karyokinesis and cytokinesis. And in meiosis 2, again, there is karyokinesis and cytokinesis. Okay. So, sabse pehle kya hua hai? Simple kya hua rahega? There is a cell. Okay. That cell got divided in two parts in this process. You know, karyokinesis, cytokinesis. Then that those two cells again got divided in two more cells in this meiosis 2. So, from one cell, you are actually getting four cells. So, this is what meiosis, and that is why it takes a long period of time to happen. Okay. So, that is a meiosis. See, I'll directly start with the again coming back. See, the process is again same. The process of cell division will be same. Meiosis 1 may first the nucleus will divide, karyokinesis, the nucleus will divide in all these four stages. And after karyokinesis, there will be cytokinesis, the cytoplasm will split. And again, when two cells are formed, again these two cells will divide by the same process, prophase, metaphase, anaphase, and telophase, but part 2. And again the cytoplasm will split. So the process is same as that of mitosis, but let us see in detail now. Meiosis 1. Yeah, that is what you're trying to say, that meiosis occurs in male and female gametes, yeah, male and female germ cells, which take part in reproduction. I think you must have got what I was trying to say. Okay, first a cell got split in two parts, that is where a meiosis 1 took place, and now those two cells are again splitting in two parts, your meiosis 2 is taking place. Okay, so let us start. Same thing, stages of meiosis 1, this all stages. See, now there is this part where there is some exchange in this packeting stage. You will see there is some changes happen. You must see now these two chromosomes will be crossing over each other. इसका थोड़ा पार्ट इसको चला जाएगा, इसका थोड़ा पार्ट इसको आ जाएगा. दैट इज कॉल्ड एज क्रॉसिंग ओवर ऑफ क्रोमोसोम्स. दैट टेक्स प्लेस. अगेन वी विल डिस्कस दिस इन डिटेल इन क्लासरूम. आई एम सेविंग सम पार्ट फॉर द क्लासरूम बिकॉज या सी कैन यू कैन सी नाउ. सी इन दिस वीडियो यू कैन सी देयर इज क्रॉस ओवर हैज हैपेंड एक्चुअली. You can see the blue one is getting a bit of red part now, and the red one is getting a part of red has become a part blue now. Okay, so this is what is called as chromosome. This is what is called as crossing over of chromosomes. So just remember, this meiosis takes place in germ cells. Germ cells are cells that help us reproduce, and during this cell division, what is happening is there is crossing over of chromosomes. Chromosomes cross over karte hain, yani thoda chromosome change ho raha hai. Because these chromosomes are changing, the you and your parents are not exactly similar. What that is what I'll tell you right now. Okay, this is cross. This is because of crossing over. There is variation in you and your parent because of this crossing over. Okay, so let us again discuss. See, I'll stick to this part only.
जो भी ये डिवाइड हुआ है ना, उसके लिए तुम अगेन ये वीडियो प्रेफर करना माइटोसिस का. वी प्रेफर दिस वीडियो फॉर द डिवीजन पार्ट. ओके, दिस इज़ मच मोर सिंपलर. एंड इन दिस पार्ट दिस वीडियो इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट एंड दिस ऑल स्टेजेस आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, बट लेट अस डिस्कस दिस इन क्लास रूम फ्रेंकली स्पीकिंग. सो आई वुड लाइक टू समराइज द होल समराइज दिस पार्ट नाउ. अगेन आई विल स्टिक टू दिस पार्ट. इसको ठीक से देखना है. आई थिंक दिस इज क्लियर नाउ. सो माइटिक माइटोसिस करते हैं, जर्म सेल्स मायोसिस करते हैं. माइटोसिस में क्या होता है, एक सेल से दो सेल बनते हैं, ठीक है, इसलिए वी कैन कॉल देम डाइप्लॉइड सेल्स. ओके, एंड मायोसिस में क्या बनता है, दो सेल्स एक सेल से चार सेल बनते हैं, एंड इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड एज हैप्लॉइड सेल्स. ठीक है, अगेन देर इज अ पार्ट ऑफ क्रोमोजोम्स. नाउ वॉट आर डाइप्लॉइड सेल्स एंड वॉट आर हैप्लॉइड सेल्स, अगेन आई एम सेविंग दिस फ्रॉम फॉर क्लासरूम. लेट अस कीप इट सिंपल राइट नाउ ओवर हियर. एंड उसके बाद सोमैटिक सेल्स, माइटोसिस. एंड माइटोसिस के लिए ये चार्ट को याद रखना. माइटोसिस में फर्स्ट न्यूक्लियस डिवीजन कैरियोकाइनेसिस, एंड देन साइटोप्लाज्म डिवीजन साइटोकाइनेसिस, एंड देन ये चार स्टेज प्रोफेज मेटाफेज एनाफेज टेलोफेज. प्रोफेज में क्या हुआ था, सो रिमेंबर दिस दिस पार्ट. या आई विल कीप दिस फोटो. सेल, साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियस, एंड दिस यू कैन सी क्रोमोजोम्स. फर्स्ट ऑफ ऑल द क्रोमोजोम्स कंडेंस एंड फॉर्म एक्स लाइक स्ट्रक्चर. दिस सेंट्रियोल अकेला होता है पहले, ये अपना डुप्लीकेट बना देता है. देन दे स्टार्ट मूविंग टूवर्ड्स द पोल्स ऑफ द सेल. दिस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इट स्टार्ट्स टू डिसअपियर. ओके, ये सब कहाँ पर, ये सब कहाँ पर हुआ, दिस हैपन्स इन प्रोफेज. ओके, दिस हैपन्स ऑल इन प्रोफेज. एंड नाउ इन मेटाफेज, मेटाफेज में वॉट हैपन्स, द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कंप्लीटली डिसअपियर्स. दिस क्रोमोजोम्स दे विल अरेंज देमसेल्व इन अ हॉरिजॉन्टल मैनर. एंड फ्रॉम द सेंट्रोमियर वॉट फ्रॉम द सेंट्रियल वॉट हैपन्स, स्पिंडल फाइबर्स स्टार्ट टू ओरिजिनेट एंड दे कम एंड दे स्टिक टू द क्रोमोजोम्स मेटाफेज में. फिर एनाफेज में क्या होता है, एनाफेज में दिस हैपन्स. ओके, स्पिंडल फाइबर्स जो है दे ब्रेक योर क्रोमोजोम्स एंड दे स्टार्ट पुलिंग देम टूवर्ड्स द पोल्स ऑफ द सेल. एनाफेज एंड सी दे अपियर लाइक बंच ऑफ बनानाज एंड एवरीथिंग. बुक में एक बार पढ़ लेना. एंड देन स्टार्ट विद योर टेलोफेज. ऊपर जाने के बाद अगेन द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन स्टार्ट्स टू अपियर एंड अगेन दिस जो क्रोमोजोम्स कंडेंस हुए थे दे स्टार्ट टू डी कंडेंस. मेम्ब्रेन बनता है एंड दिस इज हाउ एक सेल के अंदर दो न्यूक्लियस बन चुके हैं. योर न्यूक्लियस डिवीजन इज फिनिश, कैरियोकाइनेसिस इज ओवर एंड देन स्टार्ट्स द नेक्स्ट पार्ट साइटोकाइनेसिस वेयर द साइटोप्लाज्म डिवाइड्स. नाउ सिंपल. सो दिस इज अ माइटोसिस. एंड मायोसिस में बस इसको दो बार रिपीट करना, वो तेरा मायोसिस बन जाएगा. एक सेल से पहले एक सेल से यहाँ पर दो सेल बनते हैं, फिर इन दो सेल से स्टेज टू में और दो सेल बनते हैं, टोटल चार सेल्स बनते हैं. ठीक है, दिस इज वेयर चैप्टर इज ओवर. अगेन इफ यू हैव एनी डाउट्स राइट इट डाउन, विल डिस्कस दोस इन योर क्लासरूम्स. एंड अगेन वील बी डूइंग दिस चैप्टर इन डिटेल इन योर क्लासरूम. सो नो नीड टू वरी. बाय, टेक केयर.